श्री कृष्ण कहते हैं, कभी भी दुनिया की बातों से अपने मन को दुखी मत करो। लोग क्या कहते हैं ये उनकी सोच है, तुम्हारी नहीं। अगर तुम हर आलोचना पर ध्यान दोगे तो अपनी शांति खो दोगे। याद रखो, जैसे कमल कीचड़ में रहकर भी खिलता है, वैसे ही तुम्हें परिस्थितियों के बीच भी अपनी चमक बनाए रखनी है। अपना ध्यान कर्म पर रखो, परिणाम की चिंता छोड़ दो, क्योंकि सफलता उसी को मिलती है जो अपने लक्ष्य पर डटा रहता है और बाहरी शोर को नजरअंदाज कर देता है। इसलिए मन को मजबूत बनाओ और हर परिस्थिति में मुस्कुराकर आगे बढ़ो।